अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम आपको बनाना सिखाते हैं ग्रीन चिली कढ़ाई। ये बहुत इजी है बनाना। देखते हैं हम इसको कैसे बनाएंगे। प्लीज़ आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और हमारी आने वाली वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमें सपोर्ट करें। ये देखिए जी, हमें जो मसाला चाहिए इसके लिए 1 टीस्पून मैंने हल्दी ले ली है, 1 टी टर्मरिक, 1 टीस्पून मैंने जी धनिया ले लिया खुश्क वाला, आधी टीस्पून मैंने काली मिर्च ली है, 1 टीस्पून मैंने नमक ले लिया है और ये जी 4-5 बड़ी वाली लहसुन की कलियों को मैंने चॉप कर लिया है। 2 बड़े प्याज थे उनको मैंने काट लिया है, 2 बड़े टमाटर है उनको काट लिया है। हरी मिर्चें जी कड़वी वाली हैं, 4 मिर्चें मैंने ली हैं। ये जी कड़वी नहीं है, इसे सजावट के लिए इस्तेमाल करेंगे। और साथ में डालेंगे धनिया, गार्निश के लिए नींबू स्प्रिंकल करेंगे। और ये सिरका लिया जी हमने, इससे बहुत अच्छा मुझे सिरका और ग्रीन चिली का टेस्ट बहुत पसंद है, मैं सिरका डाल रही हूँ। अगर आप अवॉइड करना चाहते हैं अवॉइड कर लें। चलें जी, हम इसमें डाल रहे हैं जी ऑयल कढ़ाई में अपनी, और इसके बाद हम इसमें डालेंगे अपने प्याज और हम इनको गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। गोल्डन ब्राउन जब हो जाएंगे हमारे प्याज, देखिए कितनी अच्छी इवनली सब प्याज हमारे गोल्डन हुए हैं। इसके बाद हम इसमें लहसुन ऐड करेंगे, उसको थोड़ा सा पकाएंगे और फिर हम इसमें चिकन डाल देंगे। ये देखिए जी, हम इसमें लहसुन अपना ऐड कर रहे हैं। थोड़ा सा जब लहसुन पक जाएगा तो देखिए आप, मैं अदरक का इस्तेमाल नहीं कर रही। अगर आपको अदरक भी पसंद है कढ़ाई में तो आप डाल सकते हैं। ये देखिए जी, हमने इसमें अपना चिकन डाल दिया। चिकन को थोड़ा सा रंग चेंज होने तक पकाएंगे, फिर हम टमाटर ऐड करेंगे। और इसमें कोई पानी का मैं इस्तेमाल नहीं कर रही। अगर आपके पास थोड़ा हार्ड चिकन है तो आप पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये हमारी यहाँ पे चिकन बहुत जल्दी गल जाती है। इसके बाद जो हम डाल रहे हैं अपना टमाटर और अपने जो मसाले हैं वो भी ऐड कर देते हैं इसमें अभी, और हम इसको थोड़ा सा हिला के दम पे रख देते हैं। ये खुद ही अपना टमाटर और चिकन जो है पानी छोड़ जाएगा तो उसमें पक जाएगी। साथ ही अपनी हरी मिर्च भी डाल देते हैं, इसको थोड़ा सा हिला लेते हैं। इसके बाद हम अपना सिरका ऐड करेंगे 2 चम्मच और उसको दम पे लगा देंगे कढ़ाई को। सिरका ऐड करते हैं, दम पे लगा देते हैं, फिर आपको बताते हैं क्या करना है। हार्डली हमने इसको 4-5 मिनट दम लगाया है। देखिए टमाटर ने और चिकन ने अपना पानी छोड़ दिया है और अब हम इसको थोड़ा सा भून लेंगे ढकना हटा के। ये देखिए जी, हमारी चिकन कढ़ाई जो है वो तैयार हो चुकी है। ग्रीन चिली कढ़ाई, जो भी इसको अपना नाम दे दें, बगैर लाल मिर्च की इसको कढ़ाई भी कह सकते हैं। इसमें सिर्फ ग्रीन चिली का इस्तेमाल हुआ है, नमक का, हल्दी का और खुश्क धनिया और काली मिर्च। ये देखें जी, हमारी कढ़ाई तैयार हो चुकी है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारा चैनल। अल्लाह हाफ़िज़।